दोस्तों, बिल्ली जब सुबह उठकर आईने में खुद को देखती है तो उसके चेहरे पर एक पिंपल निकल जाती है। अगले दिन सुबह जब वह फिर से आईने में देखती है तब उसके चेहरे पर ढेर सारे लाल लाल घाव निकल आते हैं। यह देखकर बिल्ली रोने लगती है। फिर वह मार्केट से चिकन खरीद कर लाती है, उसे बनाकर खा लेती है और फिर सब्जी खरीदने बाजार चली जाती है। जब वह बाजार जाती है तो सभी लोग उसे देखकर हंसने लगते हैं। यह देखकर बिल्ली दौड़कर घर की ओर भागती है और बेचारी घर पहुंचकर बहुत रोती है क्योंकि अब उसके चेहरे और पूरे शरीर पर घाव निकल आते हैं। परेशान होकर वह एक क्रीम खरीद कर लाती है और पूरे शरीर में लगा लेती है। कुछ देर बाद बिल्ली का शरीर पूरी तरह ठीक हो जाता है। वह क्रीम को हाथ में उठाती है और खूब मजे से हंसती है। दोस्तों, अगर आप भी इंडियन आर्मी से प्यार करते हैं तो लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए और कमेंट में अपना नाम बताइए।